ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड दैट इज रिएक्शन विद अमोनिया नो तो अमोनिया प्रॉपर्टीज ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड कंटिन्यूड कंटिन्यूड है बोले तो रिएक्शन में अपनी है प्लस अमोनिया दिस ओएच ग्रुप विल इलिमिनेट एंड सिंथेसिस ऑफ ओएच ग्रुप एनएच2 ग्रुप विल एग्रेस हियर इट बिकम R3O NH2 एंड दिस इज एमाइड एमाइड एसिड एमाइड करेक्ट सो इट इज बेंजोइक एसिड प्लस अमोनिया COnH2 इट इज बेंजामाइड जानते हो चलते हैं तो वाटर निकलता है बेंजामाइड ये एसिटामाइड बेंजामाइड करेक्ट नो थैलिक एसिड से बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है थैलिक एसिड व्हाट इज थैलिक एसिड ज्योत्सना कोहली या रोशनी चौधरी थैलिक सर व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ थैलिक एसिड नहीं दिख रहा अच्छा एक्चुअली इट इज विजिबल टू यू स्टूडेंट नो सर नो सर नो ठीक है तो आई विल राइट हियर अगेन अमोनियम थैलेट दिख रहा है तो अमोनियम थैलेट विजिबल टू यू यस सर तो अमोनियम थायराइड को हीट कर दो एंड रिमूव द वाटर मॉलिक्यूल इसको हीट कर देते हैं थैलेमाइड
Helen Mayne. Not is visible. Yes, sir. A thalamide, on further heating, strong heating, thalamide on further heating. Strong heating. Ammonia. This is thalamide. Correct. Now next reaction is decarboxylic reduction of carboxylic acid. Reduction of carboxylic acid. Reduction of carboxylic acid. Carboxylic acid can have a reduction in presence of reducing agent like lithium aluminum hydride, so it gives alcohol. So you can see interest of this original. Hydrogen get attached. So four has to be used and become acid. This alcohol will form. Now decarboxylation reaction, very, very important next property. Decarboxylation. Decarboxylation is a reaction in which carboxyl group eliminate, a removal of carboxyl group, removal of COO group, that is called carboxyl group. So let's say, suppose we consider RCOOH, so this part COOH is removed here. Or remove the over the terminator, RH. RH can alkane. Suppose you have only CH3, we are using this CH3, so it becomes CH4. So decarboxylation is a reaction in which carboxylic salt of carboxylic acid on decarboxylation gives alkane, and these alkane contain one carbon less. So these are very important for conversion purpose. Suppose you want to convert a compound which should have one carbon less or two carbon less, then we have to go decarboxylation reaction. Now you write down the decarboxylation reaction. In this reaction, example, Joseph, yes, sir. Decarboxylation is a reaction in which sodium salt of carboxylic acid. In which sodium salt of carboxylic acid on treating with soda lime undergo decarboxylation and alkanes are formed which has one carbon less. Correct? Which has one carbon less. So, consider
COONA, sodium acetate. Sodalite. Is the mixture is sodalite. It's not elements, but in the reaction we write element, it is NaOH plus CaO, calcium oxide. In the ratio of 3:1, इसी तरह भी कर देंगे तो ये Na2CO3 निकल जाएगा, Na2CO3 प्रोटीन कार्बन HF मिल जाएगा, CH4 प्लस Na2CO3, Na2CO3 सोडियम कार्बोनेट हो गया आपका, ये HF मिल जाएगा। तो नाउ नेक्स्ट रिएक्शन इज आफ्टर डीकार्बोनेशन हैलोजिनेशन। हैलोजिनेशन एंड फॉर हैलोजिनेशन एंजाइम देखते हैं कॉल्ड हैलोजिनेशन हम बात करते हैं करके एच बी जेड कंपाउंड फॉर्म है एंड फॉर हेल्प इज अ मोर हार्ड हेल्प बोनार्ड डीजल जेलेंस्की जेलेंस्की रिएक्शन हेल्प बोलार्ड जेलेंस्की रिएक्शन हेल्प का एच बोलार्ड का बी जेलेंस्की का जेड रिएक्शन इंपॉर्टेंट पॉइंट द नेम रिएक्शन So you learn very important now write about the HBZ reaction. Carboxylic acid which contain or which has alpha hydrogen atom undergo halogenation when they are treated with halogen in presence of red phosphorus. Now this is carboxylic acid, this is alpha carbon atom and this hydrogen is alpha hydrogen atom. If you treat with halogen, like Cl2, if it is a red phosphorus and P, then this halogen substitute hydrogen atom from CH2ClCOH. Alpha chloroacetic acid, alpha chloroacetic acid अल्फा हाइड्रोजन को सब्सटिट्यूट हो जाता है, करेक्ट? नाउ नेक्स्ट इज दिस इज अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। नाउ नेक्स्ट इज सम स्पेशल प्रॉपर्टीज ऑफ एरोमेटिक एसिड अगेंस्ट सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। रिंग सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन रिंग सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन एरोमेटिक एसिड लाइक बेंजीन अंडरगो सब्स्टिट्यूशन एट मेटा पोजिशन फॉर एग्जाम्पल नाइट्रेशन और सल्फोनेशन और हेलोजनेशन any reaction suppose we take the case of nitration so we take concentrate HNO3 in presence of H2SO4 it gives meta nitrobenzoic acid it gives meta nitrobenzoic acid similarly if we Halogenation reaction with Cl2
एमसीएल क्रिकेट मेटा पोजिशन नो Why substitution takes place at meta position? Who will tell answer? Dhirendra Ghani Dillani. Yes, sir. Why in case of benzoic acid substitute further substitution takes place at meta position? क्यों भाई? नहीं पता? दोस्तों बोले Due to presence of electron withdrawing group. Correct. ठीक है ना? Because COH group is electron withdrawing group, so it is deactivating group. Correct. It is deactivating group. That's why electron density at meta position, ortho para position से electron withdraw हो जाते हैं. So this is about this chapter. Now this chapter is complete, and now I will start today ME. 13th chapter ME. Students, you know that from 5th January, confidence exam is there. Hello? Yes, sir. And in this confidence exam portion, will be asked whatever you have been taught in this month, December. So, most probably, abhi 4-5 din hai, chapter bhi pura ho jayega. By the way, agar nahi pura hota, to ko hum nahi include karenge. तो आप लोग भी ऐसे तक करेंगे. वैसे उम्मीद है तो 5-6 दिन है, तो 22 तक अपना स्कूल है, तो अगर पॉसिबल हो तो एमिन चैप्टर छोटा ही चैप्टर है, नहीं तो आपको अगर पूरा नहीं हुआ तो विल नॉट इंक्लूड, अदरवाइज आई विल इंक्लूड इन द कॉन्फिडेंस टेस्ट. सो यू प्रिपेयर कॉन्फिडेंस टेस्ट बिकॉज दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड हाउ यू हैव टू प्रिपेयर योर सेल्फ according to the performance of confidence exam. So what are MEs? Chapter number 30. Chapter 30 ME. A-M-I-N-E. ME. What are MEs? Amines are the organic compound again in which one hydrogen atom or two hydrogen atom of ammonia is replaced by alkyl group. The general formula is R-NH2. R2NH. R3N. Correct? This is ammonia. This is ammonia. NH3. एक क्या चढ़ा दिया और आ बन गया. एक क्या तो चढ़ा दिया एक कार्बन बन गया. So this is amine. Amines are very important compound because these amines are found in our body system. So many our biological compounds like protein, enzyme, hormones, these all are amine compounds. Correct? They are very, very important biologically. प्रोटीन से आप सुन सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है. अगर आपसे मुझे व्हाट इज प्रोटीन कौन बताएगा? केमिकली व्हाट इज प्रोटीन? कॉम्प्लेक्स फॉर्म ऑफ दर्शन मालिक बोल रहे हैं. दर्शन सर कॉम्प्लेक्स फॉर्म ऑफ एमिनो एसिड. माय साउंड इज कमिंग, आर यू लिसनिंग मी और नॉट? यस सर. माय वॉइस क्लियर? यस सर. सो नाउ टेल मी व्हाट इज प्रोटीन. सर कॉम्प्लेक्स फॉर्म ऑफ एमिनो एसिड्स आर नोन एज प्रोटीन. वेरी गुड. किसने बोला ये? दर्शना. दर्शना बहुत अच्छी बच्ची है. और कोई बताओ? चांदनी साकेवाल.
सर माइक्रो मॉलिक्यूल्स देखो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल ये सब बोलने से बेटर ये है, प्रोटीन्स आर पॉलीमर ऑफ अमीनो एसिड, दे हैव पॉलीपेप्टाइड चेन। आप तो बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं, नहीं बायोलॉजी के स्टूडेंट, आपको तो प्रोटीन बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, पेप्टाइड बॉन्ड, अमीनो एसिड लिंक विद पेप्टाइड बॉन्ड। अभी क्या हमारा तो केमिस्ट्री से ये चैप्टर बायोमोलिक्यूल निकाल दिया है इस साल के लिए, लेकिन बायोलॉजी में आपने सब पढ़ा हुआ है, करेक्ट? तो चलिए ठीक है, अभी मैं आपको अमीन्स के बारे में बताता हूँ। तो अमीन्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज दे आर बायोलॉजिकली इंपॉर्टेंट कंपाउंड। नाउ द नेक्स्ट इज स्ट्रक्चर ऑफ अमीन। इफ वी कंसिडर स्ट्रक्चर ऑफ अमीन, टेक ए सिंपल अमीन, दिस इज अमोनिया, एच एच एच, दिस इज लोन पेयर इलेक्ट्रॉन। यू नो इन अमोनिया व्हाट इज द हाइब्रिडाइजेशन स्टेट ऑफ नाइट्रोजन, हु विल टेल? sp3, करेक्ट? नो, वन ऑफ द एच इज सब्स्टिट्यूटेड बाय एल्किल ग्रुप, में आर लग गया। तो व्हाट इज द शेप ऑफ अमीन, प्राइमरी अमीन हो गया ये, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री, डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री एंड इट हैज पिरामिडल शेप। एक एच और लगा दो, आर हटा दो, एच हटा के आर लगा दो, तो सेम शेप तो सेम रहेगी, ठीक है? स्टिल ओवर द अमीन देयर इज अ लोन पेयर इलेक्ट्रॉन, ये बात ध्यान रखना आप। इफ वी कंसीडर प्राइमरी अमीन, सेकेंडरी अमीन, टर्शियरी अमीन, प्राइमरी अमीन आर एन एच टू, सेकेंडरी अमीन आर टू एन एच, टर्शियरी अमीन आर थ्री एन, स्टिल ओवर द नाइट्रोजन एटम देयर इज अ लोन पेयर इलेक्ट्रॉन, करेक्ट? तो नाउ आई विल डिस्कस द क्लासिफिकेशन ऑफ अमीन। देखिए क्लासिफिकेशन ऑफ अमीन, अमीन्स आर क्लासिफाइड, अमीन्स आर क्लासिफाइड इंटू फोर कैटेगरी। लिखिए, नंबर वन प्राइमरी अमीन, नंबर टू सेकेंडरी अमीन, नंबर थ्री टर्शरी अमीन, नंबर फोर क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट ऑफ अमीन, क्वाटरनरी, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट ऑफ अमीन। क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट सिंपली कॉल क्वाटरनरी सॉल्ट भी कॉल सकते हैं, यू कैन सिंपली कॉल क्वाटरनरी सॉल्ट, बट दे आर क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट। जनरल फॉर्मूला ऑफ प्राइमरी अमीन आर एन एच टू, जनरल फॉर सेकेंडरी अमीन आर टू एन एच, टर्शियरी अमीन आर थ्री एन, क्वार्टरनरी अमोनियम सॉल्ट आर फोर एन एक्स, करेक्ट? आर फोर एन एक्स। तो नाउ इन प्राइमरी अमीन वन हाइड्रोजन एटम ऑफ अमोनिया इज सब्स्टिट्यूटेड बाय एल्किल ग्रुप और एरिल ग्रुप, सेकेंडरी अमीन टू हाइड्रोजन एटम ऑफ अमोनिया इज सब्स्टिट्यूटेड बाय टू एल्किल ग्रुप और टू एरिल ग्रुप और एल्किल एरिल ग्रुप दोनों। इन टर्शियरी अमीन ऑल द थ्री हाइड्रोजन एटम सब्स्टिट्यूटेड बाय थ्री एल्किल और थ्री एरिल ग्रुप और एल्किल एरिल ग्रुप। इन क्वार्टरनरी अमोनियम सॉल्ट दे आर द सॉल्ट ऑफ अमीन व्हेन टर्शियरी अमीन ट्रीटेड विद एल्किल हैलाइड, सॉरी अमोनियम। जैसे मैं आपको समझाता हूं, फॉर एग्जाम्पल सपोज CH3 होल थ्राइज एन, CH3 होल थ्राइज टर्शियरी अमीन, व्हेन इट ट्रीटेड विद हाइड्रोजन हैलाइड HCl, देन ये एच नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन पेयर है तो हाइड्रोजन इससे अटैच हो जाएगा,
it becomes CH3H. तो क्या बन गया, CH3 होल थ्राइस H पॉजिटिव चार्ज और Cl नेगेटिव चार्ज, तो क्वार्टरनरी सॉल्ट बन गया। इसी तरीके से अनदर एग्जांपल आई विल एक्सप्लेन यू क्वार्टरनरी एल्युमिनियम सॉल्ट का। टर्शियरी एमीन इट फिट रिएक्ट विद एल्किल हैलाइड CH3Cl करेक्ट, देन दिस CH3 ग्रुप अटैच विद दिस ड्यू टू दिस इलेक्ट्रॉन पेयर, सो इट बिकम CH3 होल 4 एंड Cl माइनस प्लस। तो ये क्वार्टरनरी एल्युमिनियम सॉल्ट है। तो ये जो फर्दर बॉन्ड बनता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन रहा है विद नाइट्रोजन एटम एंड मेथिल ग्रुप करेक्ट, तो ये अब सॉल्ट बन गया। तो स्टूडेंट आर यू लिसनिंग मी प्रॉपरली और नॉट? यस सर। लिखिए नोमेन ऑफ एमीन, लिखिए नोमेन क्लेचर ऑफ एमीन। Amines in IPS system they are named simply जैसे methylamine, ethylamine, correct? CH3NH2 simple name methylamine. So in common name they are named as alkyl amine. They are named as alkyl amine. Or in aromatic amine like ammonia benzene ring. Simple name aniline, correct? Now in IPC system, we can name the amine either by using suffix or by using prefix, both. Let's say suppose methylamine. So if we use prefix, then amino methane. If we use suffix, methane amine. So prefix में हम क्या लगाते हैं? Amino. अमीन लगाते हैं और सफिक्स में एमाइन, मेथेनामाइन, एथेनामाइन, एल्केन। दोस्तों जब इफ यू यूज सफिक्स हाउ वी नेम, वी यूज एमाइन बाय रिप्लेसिंग ई ऑफ एल्केन, जैसे मीथेन, मीथेन है तो ई हटा के एमाइन जोड़ दो, मेथेनामाइन, मेथेनामाइन, एथेनामाइन, प्रोपेनामाइन, ब्यूटेनामाइन, समझ आया? अब जैसे बेंजीन लेंगे तो बेंजेनामाइन, बट दिस एनिलीन आल्सो कंसीडर एज ए आईपीएससी नेम बिकॉज इट इज सो इम्पोर्टेंट, सो फेमस दैट इफ यू राइट एनिलीन एज ए आईपीएससी नेम देन इट इज कंसीडर्ड करेक्ट, बट द रियल नेम इज बेंजेनामाइन। चलिए अभी आई विल गिव यू सम एग्जांपल ऑफ फॉर नेमिंग टेक्स्ट बुक, इन योर टेक्स्ट बुक देयर इज अ टेबल टू लर्न दिस टेबल एंड डू प्रैक्टिस ऑफ दिस टेबल सो दैट यू कैन लर्न द नोमेनक्लेचर ऑफ अमीन। वेरी सिंपल, हु विल टेल द नेम ऑफ दिस? अंजलि गौर, अदिति, प्रोपेन वन अमाइन, प्रोपेन अमाइन, हाँ प्रोपेन वन अमाइन करेक्ट। ठीक है, अब एक यहां से इसको ऐसे कर दो CH3CH NH2CH3, व्हाट इज द नेम ऑफ दिस? प्रोपेन टू अमाइन, प्रोपेन टू अमाइन करेक्ट, propanam 2 propanamide 2 amino propane
टू अमीनो प्रोपेन या प्रोपेन टू प्रोपेनामाइन, करेक्ट। अब दिस इज प्राइमरी अमीन है। अभी अगर हम सेकेंडरी अमीन कंसिडर करें, दिस सेकेंडरी अमीन, तो इनके साथ सेकेंडरी अमीन द लॉन्गेस्ट चेन विल कंसिडर विद अमीन एंड दिस इज एज ए सब्स्टिट्यूट, तो एन मैथिल इथेनामीन, क्या नाम होगा इसका, एन मैथिल इथेनामीन एन मैथिल इथेनामीन, करेक्ट। If suppose we take, here is also C2H5. What is its name? Geetika. N-ethyl. Ethanamine. Correct. In ethyl ethanamine. अभी हम इसको tertiary amine बना देते हैं. वट फिर इसमें दो बार लिखा जाएगा ऐसे N-methyl N-ethyl N-ethyl ethanamine N-methyl, N-ethyl ethanamine। अब वो तीनों अलग अलग कर दो, व्हाट इज इट्स नेम, ज्योत्सना गोली, डाइथाइल ब्यूटेनामाइन कहाँ है भाई, जो इतना और ब्यूटेनामाइन कहाँ से आ गया, क्या कर दिया तूने आज, जानवी सुरेश वाकड़े, दिख रहा है कंपाउंड आपको, क्यों भाई, जानवी सुरेश वाकड़े, नहीं दिख रहा है, यहाँ पर कितने कार्बन है, 1 2, यहाँ पे कितने, 1, यहाँ पे 1 2 3, तो लॉन्गेस्ट चेन तो ये है, एन मैथिल एन एथिल प्रोपेनामीन, बोलो आदित्य क्या हो गया तुम लोगों को आज, यस सर, इसका भाई यहाँ पर तो 3 कार्बन है, इधर 1 कार्बन है, इधर 2 कार्बन है, तो लॉन्गेस्ट चेन 3 कार्बन कीजिए, तो इसके साथ दिया जाएगा, बाकी दोनों सब्स्टिट्यूट हो गए, एन मेथिल एन एथिल प्रोपेनामीन, बोलो, एन मिथाइल एन एथाइल प्रोपेनामीन, करेक्ट, ठीक है ना। अब अभी मैं एरोमेटिक का कुछ बताता हूँ एग्जांपल, NH2 aniline, common name भी aniline और IPC name aniline और benzenamine। अब इसमें हम एक H हटाकर सेकेंडरी बना दें इसको, and we put here CH3, तो N methyl aniline बोल सकते हो और N methyl benzenamine, N methyl benzenamine और N methyl aniline, एक H और हटा दो, एन एन डाई मैथिल बेंजेनामीन, एन एन डाई मैथिल एनिलीन। अब अगर हम इसका ये टर्शरी हो गया, इसको क्वार्टरनरी बनाना चाहें तो एक मैथिल और लगा दो, तो एन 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 ट्राई मैथिल एनिलीनियम, क्योंकि तीसरा मैथिल आएगा तो उसमें पॉजिटिव चार्ज भी आएगा और उसका फिर एन एन आएगा, लेट इट बी क्लोराइड, एन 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 3 बार लिखा जाएगा, एन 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 ट्राई मैथिल एनिलीनियम क्लोराइड, तो मेरा नहीं आ रहा है, yes, sir. अब इसी तरीके से अगर हम CH3 होल 4 एन एसओ एन
फेयर ले लेते हैं, तो क्या नाम होगा इसका बताओ? ज्योत्सना गोले। एन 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 चार वाले कहेंगे टेट्रामेथिल अमोनियम क्लोराइड। सर वापस बताओ। टेट्रामेथिल अमोनियम क्लोराइड, ये अमोनियम सॉल्ट है, एनिलिनियम है। अमोनियम जैसे अमोनियम आई यू एम जोड़ा, इसमें एनिलीन के साथ प्लस चार है तो एनिलिनियम। तो ये मैंने आज आपको टाइम हो रहा है नोमेनक्लेचर करा दिया है। यस्टरडे सॉरी और टुमारो आई विल एक्सप्लेन यू अबाउट द प्रिपरेशन ऑफ अमीन। ओके स्टूडेंट सर। ओके सर। रोल नंबर 16। रोल नंबर 16। रोल नंबर 21 सर। 16 नाम बताओ अपना पहले। जानवी ठाकुर। रोल नंबर 21 लक्षिता ठाकुर। एक मिनट 16 16 जानवी ठाकुर। तो इतना एब्सेंट क्यों थी तुम जानवी ठाकुर, लेट आई क्या? और कौन है? नेट इशू। रोल नंबर 21 लक्षिता ठाकुर। 21 तो लगा हुआ है लक्ष्य जाकर। तो और बताओ और कोई आया? रोल नंबर 3 तो नहीं आया, रोल नंबर 6। ओके तो नाउ स्टूडेंट आई स्टॉप द लेक्चर। थैंक यू सर।